अस्सलाम वालेकुम गाइज़, वेलकम बैक टू माय ब्रांड न्यू वीडियो गाइज़। आज हम खेलेंगे दोबारा से बैटल रॉयल। दोबारा से नहीं, पहली दफ़ा खेल रहे हैं, बैटल रॉयल खेलेंगे। तो स्टार्ट करते हैं बैटल रॉयल बिना किसी देरी के। तो हमने सोचा कि भाई लोन वुल्फ तो पहले बहुत ज़्यादा खेली है, तो आज थोड़ी सी लॉन्ग वीडियो डालते हैं और वन टैप वगैरह की प्रैक्टिस भी हो जाएगी इसमें। तो बाकी सोलो स्क्वाड किया है, ठीक है। तो हम सोलो, बाकी स्क्वाड के साथ मैच है हमारा, ठीक है। तो एंजॉय करें मैच को और यहाँ पे उतरते हैं हम बॉक्सिंग पे। तो एक फ़ोटो शोटो लेके फिर क्रॉप मैंने कर दिया, वहाँ से बॉक्सिंग पे उतरते हैं जहाँ पे भाई बंदे ही बंदे होंगे। तो मेन जगह यही होती है मेरे पास, मैं यहाँ पे ज़्यादा उतरता हूँ। तो देखते हैं, बाकी नीचे चलते हैं और देखते हैं भाई क्या हालात हैं बॉक्सिंग के। तो चलते हैं जल्दी जल्दी से यहाँ से भाई साइड पे उतरते हैं। यहाँ पे गन वगैरह पड़ी होती है, ये जो साइड है ना इसकी, दोनों साइड पे गन वगैरह कुछ ना कुछ मिल ही जाता है, ठीक है। तो इससे काफ़ी हेल्प हो जाती है। तो देखो डबल वेक्टर मिली है, तो डबल कर लेते हैं जल्दी से वेक्टर। अब अभी कोई बंदा आया क्लोज में तो वो तो इजीली मरेगा, ठीक है। बाकी दोनों गन्स चेंज किए हैं, तो ये बंदा आ गया यूएमपी के साथ धड़ाधड़, बहुत गंदा हेडशॉट। तो इसको भाई फिनिश करते हैं जल्दी जल्दी। ये रिमोट, ये फिनिश भाई, बंदा एक फिनिश। तो मैंने काफ़ी जो है ना, मैच काफ़ी लंबा था लेकिन क्रॉप करके दिखाया ताकि भाई टाइम जो है ना वो बच सके और आप लोग जो है वो बोर वगैरह ना हो, एंजॉय करें आप मैच को, ठीक है। जो बंदे देखते हैं उनको तो पता होगा कि भाई काफ़ी लंबे लंबे मैच बन जाते हैं वीडियो जो है। तो बाकी 10 मिनट की अभी वीडियो है तकरीबन, तो एंजॉय कीजिएगा आप लोग। मेन जिसमें किल हुए हैं ना, सिर्फ वही रखे हैं सीन उसमें, ठीक है। तो बाकी देखो 2 किल हो चुके हैं हमारे पास। तो चलते हैं नेक्स्ट बंदे की तरफ। यहाँ से फिर थोड़ी सी क्रॉप की थी, तो ये रहा बंदा। यहाँ पे भाई देखना धड़ाधड़ बहुत गंदे किल होते हैं, बहुत ज़्यादा बंदे हैं यहाँ पे भाई। तो एक यहाँ से डाउन किया, तो यहाँ से फिर बंदा आएगा शायद से। हाँ वो रहा बंदा, सामने बंदा है। ऐसे स्कोप ऑन ऑफ करके मैं मारूँ तो भाई मुझे ठीक लगता है। गुरु लोग कहते हैं कि भाई एक दफ़ा ऑन किया करो फिर ठीक है, लेकिन ये है, इससे ये है कि मिस गोली एक भी नहीं मिस होती। तो जल्दी जल्दी करते हैं। और इस दफ़ा जो है ना 1v4 इसलिए कर रहा हूँ सोलो स्क्वाड, क्योंकि भाई अगर 1-1 करें तो उसमें इतना मज़ा नहीं आता। स्क्वाड में पूरी पूरी टीम होती है, उसमें फिर वही रश का क्या ही कमाल मज़ा आता है। यहाँ पे वन टैप चेक करना आप लोग, हेडशॉट आप सिर्फ चेक करना यहाँ पे कैसे कैसे हेडशॉट इनको पड़ते हैं, सबको ही हेडशॉट पड़ेंगे यहाँ पे। ये गया भाई, बड़े बड़े ख़तरनाक हेडशॉट हैं इस गेम प्ले में। तो देखिए अभी ये गया, पीछे से फिर से बंदा आ गया। पीछे वाला बंदा मेरा अभी डाउन किया हुआ है। मेरे किल काफ़ी चोरी भी होते हैं, तो इसको भी हेडशॉट पड़ेगा। ये गया भाई, इसकी टीम वाइप आउट, टीम बहुत ज़्यादा वाइप आउट मैंने की थी इस मैच में। तो इंशाल्लाह जो है ना बीआर का ये अपना बैटल रॉयल जो है ना, ये भी अपलोड करूँगा। मैं पहले सिर्फ लॉन वुल्फ करता रहा हूँ, लेकिन लॉन वुल्फ जो है ना इससे इतना ख़ास जो है ना व्यू नहीं आ रहा। तो अभी जो है इंशाल्लाह बाकी जो मैच वगैरह होंगे वो भी अपलोड वगैरह करेंगे। फिर से हेडशॉट, इसको फिनिश कर लेते हैं जल्दी से, फिनिश। तो पीछे भी एक बंदा मार रहा था शायद से, हाँ यहाँ भी था। रश कर रहा है भाई, ये तो रशर बन रहा है खुद से ही। इसको लपेटते हैं, ये गया, ये एक गोली फेंक जाएगा। हाँ फिनिश होगा भाई। वुड पेकर और यूएमपी मैंने सारी मैच में चलाई थी भाई, बड़ी कमाल चली भाई, मज़ा आ गया इन दोनों से। तो ये फिनिश, बंदा फिनिश कर लिया। हमारे पास किल हो गए 8, 25 बंदे लाइव हैं, ठीक है। अभी और मज़ा आएगा आप लोगों को, हेडशॉट वगैरह काफ़ी आपको देखने को मिलेंगी। तो मैंने भाई काफ़ी इन्जॉय किया। अभी फिर से मैं ये अपलोड करके वीडियो, उसके बाद मैं फिर से खेलूँगा 1v4। तो उसमें काफ़ी अच्छे अच्छे शॉट्स जो हैं वो रिकॉर्ड करके टिकटॉक पे भी लगाएंगे। ये बंदा आता है स्पेशल रश करने मुझ पर, ठीक है। तो मेरे पास वुड पेकर निकलती है, यूएमपी अभी निकाल के, तो इसको मैं बताऊँगा। आप लोग देखिएगा, आप लोगों को मज़ा आएगा भाई मैच में, आप भी बोलेंगे काफ़ी कमाल गेम प्ले है। तो ये एक बंदा डाउन फिर से। अभी देखना इसके बंदे कैसे चढ़ चढ़ के आएंगे अभी थोड़ी देर में। तो भाई एक बंदा यहाँ पे मैं मारता हूँ, वो 3 दफ़ा मुझसे मरता है आके, फिर रश करता है, फिर मैं उसको मार देता हूँ। तो अभी इसकी स्क्वाड जो है ना, ये देखो भाई सारी स्क्वाड इसकी आती है। ये गया एक बंदा इसकी स्क्वाड का, 2 बंदे, ये टीम वाइप आउट हो चुकी है। तो बाकी आप लोग देखिएगा, हेडशॉट वगैरह काफ़ी तगड़े तगड़े इसको पड़ेंगे। तो शॉटगन मेरे हाथ में आ गई, मैंने यूएमपी लेनी थी। तो चलते हैं भाई नेक्स्ट बंदे की तरफ। यहाँ पे फिर से मेरे ऊपर बिल्कुल रश बहुत गंदा वाला होता है चारों तरफ से। ये एक और बंदा डाउन,
एक और बंदा डाउन भाई। यहाँ पे फिर से रश होगा मेरे ऊपर, बंदे ही बंदे आ जाएंगे भाई, ऐसे इतने बंदे आ जाएंगे, आप लोग भी देखिएगा। यहाँ पे बंदा था सामने हो रहा, क्या भाई डैमेज था फुल, देखो भाई डैमेज पड़ रहा है काफ़ी ज़्यादा। तो यहाँ से देखते हैं, ये रहा बंदा सामने, ये रहा, बच गया बच गया बच गया। वही कवर लेते हैं, ये तो फिनिश कर देगा। लो भाई बड़ा गंदा हेडशॉट पड़ा इसको भी। तो ग्लू लगाते हैं जल्दी से, क्योंकि भाई बंदे जो हैं बहुत ज़्यादा हैं हमारे आसपास। तो देखेंगे यहाँ पे, क्योंकि मेन जगह पे आ गए हम, सेंटर में आ गया, तो यहाँ पे बंदे ही बंदे होंगे। तो भाई 2 बंदे हैं यहाँ पे, फाइट कर रहे थे थर्ड पार्टी में, मैं रगड़ा ना जाऊँ उन पर। तो अभी देखते हैं, बच बच के खेलेंगे। तो 13 किल हो चुके हैं हमारे। तो बाकी मेडी वगैरह कर लेते हैं जल्दी से, फायर ऑन कर लिए। ये देखो रश कर रहा था, अगर ये मुझे पहले पकड़ लेता तो मैं फिनिश हो जाता, लेकिन बच गया। जहाँ से भी भाई निकल गया, देखो बड़ा कट करा रहा है, इसको मारेंगे। तो भाई ये तो हो गया फिनिश। अभी चलते हैं, ये देखो चलने भाई देंगे नहीं हमें, यहाँ से चलने देंगे तो चलेंगे ना। तो भाई रश पे रश करी जा रहे हैं। इसकी स्कॉट के बंदे, इसको मैंने पहले भी 2 दफ़ा लपेटा, तो वो फिर से लपेटेंगे इसको, और बड़ा गंदा लपेटूंगा अभी इसको, देखना। इसको किसी और नहीं लपेट लिया, मेरे से पहले किल। भाई बड़े गंदे गंदे चोरी कर रहे हैं बंदे यहाँ पे। ये देखो यहाँ पे थर्ड पार्टी करूँगा, ये बच गया। तो भाई देखो मूवमेंट वगैरह करते हैं, ये भी बोट भी मूवमेंट करते हैं अभी यहाँ पे। तो देखो पीछे से ही बंदे आ गए हैं, अभी देखो फुल रश होगा। फिनिश भाई, वाइप आउट, टीम वाइप आउट। तो काफ़ी मज़ा आता है यहाँ पे। मेडिक कर लेते हैं जल्दी से, वेस्ट वगैरह भी सेट कर लेते हैं जल्दी जल्दी, क्योंकि भाई फिर से जो है ना मौका नहीं मिलेगा। 7 बंदे हैं सिर्फ, तो यहाँ पे बिल्कुल रश होगा। ये बंदा फिनिश हो गया, टीम वाइप आउट। इसकी भी टीम शायद से वाइप आउट होगी। ये ग्लू लगा होगा, बच गया भाई। तो इस पर भाई गंदा वाला रश करेंगे जल्दी जल्दी। ये देखो साइड से आ रहे हैं, तो टीम भाई इनकी टीम जो है ना, ये रहा। ये देखो इसको पहले मैंने जब कार से निकला था, इसको मैंने लपेटा था, फिर से आ गया। तो ये शॉटगन वाला कौन आ गया भाई, ले भाई, ये भी गया। दोनों गए भाई, दोनों भाई थे, दोनों ही गए। भाई दोनों को जल्दी जल्दी फिनिश करते हैं, इससे पहले कि कोई बंदा किल चोरी कर ले हमारे। ये देखो फिनिश, अभी हो गए हैं हमारे 16 किल। तो यहाँ पे लास्ट पे आप लोगों को काफ़ी मज़ा आएगा, क्योंकि भाई ये बंदे रिवाइव कर देता है अपनी ऑल टीम को। जैसे ही मैं इन सबको फिनिश करता हूँ, ये सारे रिवाइव हो जाते हैं जल्दी जल्दी। तो आप लोग ऊपर फोकस रखिएगा। 3 है ना अभी बंदे, 3 लाइव हैं, एक मैं। इसको देखना, ये लास्ट पे फिर आएगा मेरे पास। पहले भी एक दफ़ा इसको लपेटा है हमने, तो ये फिर से लपेट लिया इसको, फिनिश। तो देखो भाई 1-1 हो चुका है। तो मैं अभी वेंडिंग मशीन के पास जाऊंगा ना जैसे ही हिट लिस्ट लेने, ताकि भाई बंदे का इजीली पता चल सके, क्योंकि भाई जोन अभी काफ़ी रहता है। 1-2 जोन और स्ट्रिंक होंगे तब जाके जोन फिनिश होगा। ये देखो ऊपर 2 बंदे अलाइव हैं, ठीक है, एक मैं और एक दूसरा बंदा जो है वो दोनों, ठीक है। बाकी यहाँ से जैसे मैं वेंडिंग से हटता हूँ, देखना 4 हो जाएंगे, 3 बंदे और लाइव हो जाते हैं। ये अभी देखो 2 हैं, 2 हैं, 2 हैं, 2 हैं, 2 हैं, अभी जोन से निकलते ही 4 बंदे। ये देखो रिवाइव उसने कर दिया दूसरी वेंडिंग से, तो लेकिन कोई नहीं, इनको देखो आपका भाई कैसे लपेटेगा। ये एक सामने लेडी जा रही है, लेडी को पकड़ते हैं भाई, बाइक पे थी, गिर गई। फिनिश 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 हो गई भाई। अभी देखो 2 बंदे बच चुके हैं, तो 1v2 हो चुका है लास्ट पे। तो यहाँ से 1v2 देखो आप कैसे निकालता हूँ। इस पर पूरा एम नहीं आया, वरना ये देखो ग्लू भाई डैमेज फुल दे रहे हैं डैमेज। तो जल्दी जल्दी ना कवर अच्छा तगड़ा सा ढूंढते हैं कवर। तो यहाँ पे एक कवर तगड़ा हमें मिले ना, हमारे पास वो भी है, मॉन्स्टर ट्रक भी है शायद से, वो निकालते हैं, मॉन्स्टर ट्रक फेंकते हैं। हाँ मैंने उठाया था भाई, मुझे याद है, शुक्र करो याद आ गया। कार वाला हमारी तरफ ही आ रहा है, इससे बचना पड़ेगा भाई। और सेटिनो वाला भी आ गया और कार वाला, दोनों भाई आ गए। जल्दी जल्दी कार में बैठते हैं हम भी, मॉन्स्टर ट्रक में। एक गाड़ी वाला भी पीछे है और सेटिनो वाला भी। तो यहाँ से निकलते हैं, इनको आने का एक मौका देंगे। पत्थर के ऊपर से निकलते हैं भाई। ये देखो यहाँ पे आप कवर लेंगे अभी, ठीक है। तो ट्री के पीछे मेरा दिल था कवर लें, लेकिन भाई ट्री के पीछे कवर नहीं आएगा, क्यों, पत्थर के पीछे काफ़ी तगड़ा कवर है हमारे पास। वो सामने बंदा है, ठीक है, वो ट्री के पीछे है, वो निकला, एम नहीं गया, वरना अभी तो ये फिनिश था, ग्लू लग गया भाई। दूसरा बंदा इसका किधर है, इसका नहीं मुझे पता चलता। ये कहीं देखना लास्ट पे कैसे आता मेरे ऊपर रश करने, मेरा अपना मुझे, मैं डर जाता हूँ, सही बात है।
जैसे बंदा रश करने मेरे ऊपर आता है। ये देखो ये साथ आ गया बंदा। अगर ग्लू ना मैं लगाता भाई, गलती से बूया मेरा मिस था। तो इसको मैंने पहले भी आपको बताया लपेटा एक बार। ये लो भाई बूया हो चुका है, बेहतरीन भाई बूया हो चुका है। आज किल मेरे ख्याल में 19 हैं कि 20 है किल, ये भी देख लेते हैं अभी। तो भूया हो चुका है गाइस बेहतरीन स्टाइल के साथ। तो आज के लिए इतना ही। अगर ये वाली वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को करें लाइक, चैनल को करें सब्सक्राइब। तो 22 किल थे भाई। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।